हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। वेलकम टू माय चैनल एल के डेली रूटीन ब्लॉग में। और फ्रेंड्स, आज मेरा कोई रूटीन नहीं है, डेली रूटीन। मैंने सारा काम तो कब का कर दिया, अभी शाम हो रही है। आज थकान में बहुत हो गई क्योंकि कल से नवरात्रे लगने वाले हैं। तो मुझे मिल रखा है, चैलेंज मिल रखा मुझे, तो वो कर रही हूँ मैं आज। तो आप लोग भी देखो मेरे से हो पाता कि नहीं हो पाता। वैसे हम लोगों पे ये सूट नहीं करता है इस चैलेंज, पर अब किसी ने बोल रखा तो मैं कर रही हूँ। और आप लोग भी देखिए। तो शुरू करते हैं चैलेंज। मुझे मिल रखा है स्नेचिंग चैलेंज, और मैं उसके लिए लाई हूँ ये रुई, 2 बाती बना रखी मैंने, और मिर्च। इन दोनों से हो सकता है, तो शुरू करते हैं रुई से। वैसे मेरे को अच्छा नहीं लगता है, ऐसे हम पे सूट नहीं करता ना, तो चलो करते हैं, क्या करें, किसी ने बोला। नहीं हो रहा, दूसरा लेती हूँ। नहीं आ रही चाहिए। अब मैं मिर्च जला रही हैं, तो इससे आएगा मिर्च से। वैसे और चीज़ का चैलेंज होता तो मैं कर देती, जैसे खाना बनाना हो, है ना, तो वो चैलेंज तो चलो हर कोई कर देता है। चलो पहले इसको मिर्च जला दी मैंने। नहीं हो रहा, गले में लग रही मेरी मसी। हमारे यहाँ ऐसे ही बोलते मसी। हाँ, ये भगवान। हाँ, आज के लिए यही था। और आपको कैसा लगा भैया, कैसा लगा आपको, ज़रूर कमेंट करना। तो फ्रेंड्स, आज के लिए यही था। और आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करना। और भैया सब्सक्राइब तो ज़रूर करना, क्योंकि मैंने आपका चैनल एक्सेप्ट कर दिया। सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि और लाइक, तो बाकी इतना ही हो सकता है। आज के लिए इतना ही है। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। और तब तक आप लोग अपने घरों में सुखी रहें, समिट रहें। तब तक के लिए बाय।